शू, शू, अरे क्या कर रहा है? अरे मैं मुर्गे की नहीं, ठंडी हवा की बात कर रहा हूँ। अभी यहाँ कैसे ठंडी ठंडी हवा आई थी। लगता है गर्मी का असर तुम्हारे दिमाग पे भी हुआ है। यहाँ तो कोई ठंडी हवा नहीं है। हाँ? अरे हाँ, मुझे भी अभी ठंडा ठंडा लगा। मैंने कहा था ना। लेकिन ये ठंडी हवा कहाँ से आ रही है? अभी आई ठंडी हवा। अरे हाँ, लगता है पटेल अंकल ठंडी हवा का झोंका है, क्योंकि जब भी वो यहाँ से गुजर रहे हैं ठंडी हवा आ रही है। अरे ये हवा पटेल अंकल से नहीं, राठी सर की ऑफिस से आ रही है। क्या बात कर रहा है? हाँ देख, जब भी दरवाजा खुला ठंडी हवा बाहर आई, और जब दरवाजा बंद हुआ ठंडी हवा का आना बंद हुआ। इसका मतलब कहीं राठी सर ने एयर कंडीशनर तो नहीं लगाया? अरे मुझे नहीं पता था कि हेयर कंडीशनर लगाने से ठंडी हवा आती है। नहीं, मैं हेयर कंडीशनर की नहीं, एयर कंडीशनर की बात कर रहा हूँ, मतलब एसी। ओह हाँ, हो सकता है। चल देखते हैं। कर ले जुगाड़, कर ले कोई जुगाड़। अरे तुक्का मार कोई या कोई तीर मार। यस कम इन। तुम दोनों इस वक्त यहाँ क्या हुआ? वो हम यहाँ से गुजर रहे थे तो सोचा आपका हाल चाल पूछ ले। वाह, बच्चे हो तो तुम दोनों के जैसे, अपने टीचर्स के बारे में सोचने वाले। पार्टनर, वो देख राठी सर का एसी। हाँ, यहाँ तो ऐसा लग रहा है जैसे हम कश्मीर में आ गए हैं। बुध और बद्री, अभी तुम लोग अपनी अपनी क्लास में जाओ। अरे राठी सर तो हमें अभी ही बाहर निकाल रहे हैं। पार्टनर, मैं तो कहता हूँ थोड़ी देर यहीं रुक जाते हैं। हाँ, राठी सर को बातों में उलझा के मस्त ठंडी हवा खाते हैं। सर, कल रात मैंने सपने में देखा कि आपको एक ट्रॉफी मिली कूल प्रिंसिपल होने के लिए। अच्छा? हाँ सर, धोनी के बाद आप ही सबसे कूल इंसान हो। धोनी के बाद क्यों? मैं तो कहता हूँ राठी सर धोनी से भी ज्यादा कूल है। मैं तो कहता हूँ राठी सर सबसे कूलेस्ट हैं। हाँ, राठी सर तो बर्फ का गोला है, बर्फ का गोला। क्या? नहीं सर, हमारे कहने का मतलब है कि आपके जैसे प्रिंसिपल सिर्फ किस्मत वाले बच्चों को ही मिलते हैं। मेरी तारीफ करने के लिए धन्यवाद। अब तुम लोग क्लास में जाओ। पार्टनर, लगता है हमने कुछ ज्यादा तारीफ कर दी। चलो जाओ यहाँ से। ये लाठी थल्ले ठीक नहीं किया। हम दोनों को ऐसे बाहर नहीं निकालना चाहिए था। अरे मैं तुम दोनों के बाल निकलने के नहीं, ऑफिस में एसी लगाने की बात कर रहा हूँ। हाँ, उन्हें सिर्फ अपने ऑफिस में नहीं बल्कि क्लास में भी एसी लगाना चाहिए था। घबराओ नहीं दोस्तों, हम भी ठंडी हवा खाएंगे। लेकिन कैसे? हमारे पास एसी कहाँ है? एसी नहीं है तो क्या हुआ? हम बिना एसी के ही क्लास को इतना ठंडा बनाएंगे कि एसी का भी पसीना छूट जाएगा। चल अब क्लास में जाते हैं और ठंडे होते हैं। अरे यार, छत पे पानी मारने से कुछ भी ठंडा नहीं हुआ। कोई बात नहीं दोस्त, अपने पास एक और तरीका है। ये आइडिया नहीं चलेगा, कुछ और सोचना पड़ेगा। ये आइडिया भी फ्लॉप हो गया। तुम दोनों के टक्कर में आके मुझे टक्कर आने लगे हैं। हाँ बद्री, ऐसे पानी मारने से हम राठी सर के एसी का मुकाबला नहीं कर सकते। हाँ, और इतना काम करके मुझे बहुत भूख भी लग गई है। हाँ तो चलो, ठंडी हवा खाने के बजाय हम कैंटीन में जाकर कुछ समोसे ही खा लेते हैं। आइडिया, हम अपना कूलर बनाएंगे। कूलर? हाँ, एक ऐसा
कूलर जो एसी की ऐसी तैसी कर दे। ये बन गया अपना कूलर। चलो अब इसे ऑन करते हैं। अरे वाह बद्री, तुमने तो कमाल कर दिया। हाँ, अब हमारे क्लास में भी ठंडी ठंडी हवा चलेगी। पार्टनर, अब तो हमें क्लास में बहुत अच्छी नींद आएगी। ओह, गर्मी भी ना, हालत खराब हो रहा है। और वहाँ राठी सर बैठे होंगे अपने कैबिन में ठंडी हवा खाते हुए। वही बहाना बनाकर राठी सर के कैबिन में जाता हूँ, एसी में ठंडा हो जाता हूँ। अरे इसे क्या हो गया अब? ये चालू क्यों नहीं हो रहा है? सर, ये कुछ फाइल्स लाया हूँ, आपसे बात करनी है। हाँ, अच्छा बैठो, जरा एसी चालू करता हूँ। हाँ, एसी तो चाहिए इस गर्मी में, नहीं तो दिमाग नहीं चलेगा। अब तक तो चल रहा था, अब क्या हो गया? एसी लगवाने के बाद तो आपने फैन भी निकलवा दिया, पसीना हो रहा है। अरे हाँ हाँ पता है, मुझे भी पसीने आ रहे हैं। पटेल! तो ठीक है सर, हम चलता हूँ। स्टाफ रूम में कम से कम फैन तो है। तुम कहीं नहीं जाओगे, चलो पटेल को ढूंढकर एसी रिपेयर करवा लेते हैं। आओ मेरे साथ। ये सही आइडिया है, अब सबको ठीक से हवा मिलेगी। पटेल! पटेल! सर, हमको ये नहीं समझ आया कि नया एसी इतनी जल्दी खराब कैसे हो गया। अरे दुबे, वो एसी नया नहीं, सेकंड हैंड था। कम पैसे में मिला तो ऑफिस में लगवा दिया। सर, क्लासरूम से इतनी ठंडी हवा, कहीं आपका एसी तो यहाँ चल के नहीं आया? उठा सब, गेट पर। अरे वाह, ये तो बड़ा अच्छा कूलर है। दुबे जी, आपने क्लास में कूलर लगाया और हमें बताया भी नहीं। सर, ये कूलर हमने नहीं लगाया। फिर किसने लगाया? सर, हमने लगाया। हाँ सर, इसे हम सबने मिलके बनाया है। अरे वाह, ये तो तुम लोगों ने कमाल कर दिया। शाबाश।